Shubhangi. Hi Reena. It's so nice to meet you after so many years. Very true. So she's Shubhangi Auluck. She is a speech therapist. She has been working with kids with autism since the last 30 years. And she's been working in Vashi. And she's an amazing person. She still wants to learn more. And the quest for learning just continues. So we would ask her a few questions and let's see how it helps us to know more about speech therapy. Generally, sab log kehte speech, fir kehte language, fir kehte communication. To ye speech, language, communication, sab mein kuch farak hai ya sab kuch same hai? Yes, people interchangeably use these three words, you know, speech, language and communication. But it's not true, they don't mean the same. Let me tell you the difference between all these three terms. Speech is actual sound of spoken language. We produce these sounds using our speech musculature, that is our lips, our tongue and the vocal tract. While language, it's a whole system of words and symbols. Language deals with meaning. It consists of making sentences, asking questions, narration, and so on. I will prefer to give you an example of a speech disorder and a language disorder to make this further more clear. Suppose a child cannot say ka. So for kaka, he will be saying tata. Okay. Jaise kaka nahi bolega, nahi bol sakta. So he will say tata. This is a speech disorder. On the other hand, when we speak with a child, he will not be able to understand only what you are talking with him. So this child is having receptive language disorder. While on the other hand, there will be a child who may understand you thoroughly, but he will not be able to answer or say something what he wants to say. Here we call it as expressive language disorder. Aur communication ye dono se bhi alag hota hai. Communication requires at least two or more people. Baat cheet is communication. Baat cheet, exactly. Okay. So at least two or more people are required. It's a process of exchanging thoughts, feelings, information. Okay. So, ek dusre ko jab kuch batata hai, which has meaning, we say communication ho gaya. If I just say ka, ta, pa, I'm producing sounds, speech. If I say, main yahan achhe se aa gayi hoon, it's a language, a sentence. But when I tell you something and you respond to that, so what we say, ki if by action of one person, the other person's mental or physical state changes, only then we can say communication has taken place. Okay. For example, main kahun Reena, please uth jao. And in response to that, when you stand up, it communication has taken place. So if I just say table, I mean you will not understand anything. So no communication. Communication can be verbal, as we are talking right now. It can be non-verbal also. Non-verbal communication takes place through pictures, signs, written language, symbols and body language. Okay. So speech alag hai, communication alag hai, language alag hai. Speech mein shayad bachcha clear nahi bol pa raha hai. To wo speech related ho gaya. Speech related hai. Language mein receptive aur expressive language hai. Samajh nahi raha hai. बता नहीं पा रहा है और कम्युनिकेशन है कि बातचीत दूसरे बंदे के साथ नहीं कर पा रहा है तो ये तीनों का डिफरेंशिएशन एग्जैक्टली ओके स्पीच एज यू सेड विल नॉट बी जस्ट द साउंड्स इवन माय पिच माय लाउडनेस अदर फैक्टर्स आल्सो कम इनटू दैट ओके एंड नेचुरली बिकॉज व्हेन वी यूज लैंग्वेज फॉर कम्युनिकेशन एंड फॉर लैंग्वेज स्पीच इज इम्पॉर्टेंट विदाउट स्पीच Without speaking, I cannot use language to talk with you, right. Verbal language. So you need speech to use language. And language you use is language for communication. But exactly. Tino mein kuch similar, tino ek hi cheez nahi ek hai. Hi cheez nahi hai. They are interrelated, you can say, but not the same.
और जब हम ऑटिज्म की बात करते हैं तो ऑटिज्म में स्पीच भी इशू हो सकता है, लैंग्वेज भी हो सकता है और कम्युनिकेशन भी हो सकता है. तो ऑलवेज देयर होता ही है. हाँ, तो अगर बच्चा बोल पा रहा है ऑटिज्म में तो हम नहीं कहेंगे कि स्पीच इशू है, हम कहेंगे कि लैंग्वेज इशू है, कम्युनिकेशन इशू है. कम्युनिकेशन इशू है. ओके, डेफिनेटली. लेकिन अगर वो बोल पा रहा है और नीड्स एक्सप्रेस कर पा रहा है तो वो बोल पा रहा है, इसका मतलब ही हैज स्पीच. नाउ बोलना यानी ओनली साउंड्स प्रोड्यूस करना काफ़ी नहीं है. लैंग्वेज मीन्स इट हैज़ टू बी अ प्रॉपर सेंटेंस. एज आई सेड, इट्स अ सिस्टम. सो ही कैन नॉट से खाया मैंने कल ब्रेड. नो, इट हैज़ टू बी इन अ प्रॉपर सिक्वेंस. यूजिंग स्पीच दैट वे इज लैंग्वेज. एंड यू नो, आई कैन से सम सेंटेंस टू माई सेल्फ, दैट्स नॉट कम्युनिकेशन. सो लैंग्वेज, वेदर वर्बल नॉन वर्बल लैंग्वेज ऑल्सो, बट वेन वी स्पीक विद अनदर पर्सन एंड दैट पर्सन अंडरस्टैंड्स एंड रिस्पॉन्ड्स बैक टू मी, दैट्स कम्युनिकेशन. कई बार ऐसे होता है कि बोलते हैं कि स्पीच डीले है, या कई बार बोलते हैं ऑटिज्म है. कैसे पता चलेगा कि स्पीच डीले है या ऑटिज्म है? तो दोनों में कुछ डिफरेंस मतलब कैसे पता चलता है? कई बार ऐसे भी बोलते हैं कि मेरा हस्बैंड लेट बोला तो बच्चा भी लेट बोलेगा. तो क्या है मतलब इसमें जो कन्फ्यूजन जैसे जो मुझे लगता है? यस, यदि हमें जानना है कि वॉट इज स्पीच डीले, what we have to see first is speech milestones. That means as the baby bada hota jata hai, at particular age he should be doing some particular things. That is what I mean by milestone. Jaise physical milestone hota hai, gardan 3 mahine mein sambhalega, waise speech ke liye milestones hote hain. And ye hum dekhenge aur hame pata chalega ki bachcha ye milestones पूरे नहीं कर पा रहा है, तो वी कैन से द चाइल्ड इज डिलेड, इज हैविंग डिलेड स्पीच. सो 12 मंथ्स या एक साल का बच्चा डेफिनेटली कम्युनिकेट्स, बट नॉट थ्रू स्पीच, बट थ्रू साइंस, साउंड्स, जेस्चर्स फॉर हिज वॉन्ट्स. फॉर एग्जाम्पल, जैसे बच्चा लेटा है, 6-7 महीने का, 8 महीने का बच्चा, मम्मा वहाँ से जा रही है, he will raise his hands. That means he is telling his mother, pick me up. तो वो communication है. This is communication. Yes, verbal नहीं है. Speech भी नहीं है. With some sounds है, signs है, gestures है. And at that age, if child is not communicating, you should be alert. Okay. अब देखते हैं 18 months, that is 1.5 साल का बच्चा. He should have a vocabulary of 20 words. अच्छा. यानि 1.5 साल के बच्चे ने 20 words कम से कम बोलने ही चाहिए. मतलब 18 महीने का बच्चा 20 word बोलेगा. कम से कम 20 words. मैं बहुत बार क्या होता है, मदर से हाँ काका दादा बाबा मामा नाना बोलता है एंड दे काउंट दीज वर्ड्स एज 20 words. इट्स नॉट दैट. वो 20 words में मोस्ट ऑफ द nouns, verbs, a few prepositions and adjectives भी होने चाहिए. Oh, okay. So we have to see कि कौन से words बोल रहा है, not just any words. जैसे खाना खाना है, मम्मा खाना दे दो, तो काफ़ी सारा कुछ. Yeah, okay, काफ़ी सारा. 1.5 साल में. Hi, he will not say the food is hot, but he will say hi है मम्मा. जो adjectives है. जो adjective है. विशेषण जिसको कहते हैं. गोदी ले लो, उठाओ, up. तो he will say it's a preposition. So he should be definitely using a few prepositions, few adjectives, but has to be there in his speech. 1.5 साल में. अब हम देखते हैं 24 months, that is 2 साल का बच्चा. Minimum vocabulary should be 50 to 100 words. Okay. यानी कि 24 महीने का है तो उसका डबल 48 से 50 टू 100 वर्ड्स. ओह माय गुडनेस. ओके. अभी उसने दो वर्ड्स कंबाइन करने चाहिए. मम्मा दे दो, पापा गया, लाइक दिस, यू नो. कंबाइनिंग टू वर्ड्स इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. एंड साइमल्टेनियसली ही शुड फॉलो सिंपल इंस्ट्रक्शंस. इधर आओ, बैठो, सुनो. यस. सो नाउ वी विल सी 36 मंथ्स ओल्ड बेबी, दैट इज 3-year-old चाइल्ड. हिज फ्रेजेस शुड बी मच लॉन्गर. Sentences have to be much longer. We saw कि 2 साल में 2 words combining होते हैं. अभी sentence या phrase
और लॉन्ग होना चाहिए, उसने दो इंस्ट्रक्शंस एक साथ फॉलो करने चाहिए. यानी किचन से ग्लास लाओ और बेडरूम से तकिया लाओ. यस. ओके. एनी टू इंस्ट्रक्शंस एक साथ देंगे. काफ़ी टाइम मदर्स कहते हैं ग्लास लेके आओ, ओके फाइन, अब तकिया लेके आओ. तो इट्स नॉट, यस इट्स वन स्टेप. ही शुड आंसर वर क्वेश्चंस. व्हाट आई मीन इज व्हाट, वेयर एंड हु. सो ये क्या है हम पूछेंगे, या मम्मा कहाँ है, या ये कौन है. सारे कहाँ है, कौन है, क्यों, क्यों नॉट क्यों, क्यों कम्स मच लेटर्स, क्या, क्या, कहाँ और कौन. ओके ओके ओके. सो इफ यू से कौन गया, यू शुड से पापा गए. दैट वे. ओके. ही शुड आस्क क्वेश्चंस. नहीं तो लोगों को लगता है बच्चा कैसे क्वेश्चन पूछेगा, बट ही हैज टू आस्क एट द एज ऑफ 3 years. कौन है, कहाँ जा रहे हैं, कैसे जाएंगे. ऑल दिस क्वेश्चन शुड कम बाय द एज ऑफ 3 years. जब ऐसे हमने देखा कि कोई भी बच्चा ये माइलस्टोन्स फॉलो नहीं कर रहा है, तो वी कैन से उसको डिलेड स्पीच है. अभी हम देखेंगे कि बच्चा स्पेक्ट्रम पे है या ऑटिस्टिक है, ये हम कैसे जानेंगे. तो डिलेड स्पीच के साथ साथ जब ये चीज़ें आपको दिखाई देंगी, आप समझ सकते हो कि उसको ऑटिज़म भी है. उसकी सोशल स्माइल एब्सेंट होगी. व्हाट आई मीन इज, जैसे हम बच्चे को देख के स्माइल करते हैं, तो बच्चा स्माइल्स बैक. वो भी हमें देखकर हंसता है. दिस मे बी वेरी लेस और एब्सेंट. प्रीटेंड प्ले बच्चा नहीं करेगा. लाइक अ चाइल्ड विल टेक अ स्पून, चम्मच कान के साथ पकड़ के बोलेगा हेलो मम्मा, यू नो. सो ही इज प्रिटेंडिंग दैट द स्पून इज फोन. एंड ये प्ले बहुत कॉमन होता है बच्चों के साथ, जो हमें लैकिंग दिखेगा. सो बंद नहीं होगा, बट कम होगा, बहुत कम होगा. और विद सर्टेन चिल्ड्रन देयर मे नॉट बी ऑल्सो. ओके. सी ये जो है पॉइंट्स मैं बता रही हूँ, इसकी डिग्री वेरी होगी. एक चाइल्ड मे बी ही स्माइल्स बैक, बट ही विल नॉट बी शोइंग प्रीटेंड प्ले. जरूरी नहीं कि हर एक सिम्टम हर एक बच्चे में हो. कॉम्बिनेशन भी अलग हो सकते हैं और डिग्री भी वेरी कर सकती है. ओके. अटेंशन स्पैन इन बच्चों का बहुत कम होता है. दे विल अवॉइड या रेजिस्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट. मेनी बच्चे जैसे आप उनको हग करोगे तो दे मे नॉट लाइक टू बी हग्ड, दे मे गो अवे. ये बच्चे हाइपर एक्टिव होंगे. दैट मीन्स वो एक जगह पे नहीं बैठेंगे, इधर से उधर उधर से उधर भागते रहेंगे. इम्पल्सिव होंगे. सम ऑफ देम एग्रेसिवनेस भी होता है, क्योंकि जैसे बता नहीं पा रहे इसलिए. यस, मेनली इट्स बिकॉज ऑफ दैट. तो किसी बच्चे को धक्का देंगे, किसी को मारेंगे, किसी को काटेंगे, दे विल बाइट समबडी, ये भी दिखाई देता है. और मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम आपको दिखेगा कि उनका आई कॉन्टैक्ट बहुत पुअर होता है. जैसे हम किसी के साथ भी जब बात करते हैं तो वी कंटिन्यूसली कीप लुकिंग, और ये नहीं कि जो बोल रहा है वो देखता है, अदर वे ऑल्सो ट्रू. इन फैक्ट जो सुन रहा है वो ज़्यादा टाइम के लिए देखता है. सी व्हाट हैपेंस कि इफ़ वी डोंट कीप लुकिंग, यू नो, हमारे मन में विचार चलने लगते हैं कि जैसे ओह अभी मैं आ तो गई, बट मैंने लॉक लगाया है या मैं भूल गई हूँ. एंड देन आई अगेन कम बैक, यू नो, ओके व्हाट यू आर सेइंग. सो आई कॉन्टैक्ट इज़ अ वेरी वेरी इसेंशियल थिंग फॉर कम्युनिकेशन. उसके बाद में ये बच्चे काफ़ी बार रिपीटेटिव मूवमेंट्स दिखाते हैं, जैसे वो बॉडी को रॉक करेंगे आगे पीछे, या हैंड फ्लैप्स करेंगे, और या तो फिंगर्स आइज के सामने ला के दे विल कीप मूविंग एट दैट. दे विल जनरली हम क्या कहते हैं कि वो बोलते नहीं, बट यहाँ पे मुझे एम्फसाइज करना है कि काफ़ी बच्चे स्पीच समझते ही नहीं हैं. लाइक जैसे समझो आपको रशियन लैंग्वेज नहीं आती, और मैं रशियन लैंग्वेज में आपको सिंपली उठो बोलूँगी, आप नहीं उठेंगे बिकॉज यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग स्पीच. सो सेम थिंग हियर, उनकी मदर टंग उनको समझ में ही नहीं आती. अनदर एक काफ़ी इम्पॉर्टेंट सिम्टम मैं बताऊं कि वो अपने नाम को रिस्पॉन्ड नहीं करते. सो इफ़ यू कॉल अमित,
as though he hasn't heard. काफ़ी बार तो मदर्स को ऐसे लगता है कि मेरा बच्चा सुन ही नहीं पाता. सो काफ़ी डिस्टिंक्ट डिफरेंस है दोनों में, डेफिनेटली. हाँ, और एक बात मैं यहाँ बताना चाहूँगी कि ये बच्चा अपने नाम को रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, बट आप कैडबरी चॉकलेट ओपन करो, दैट स्मॉल साउंड यू नो, एंड इफ ही लव्स कैडबरी चॉकलेट ही विल इमीडिएटली सर्च कहाँ से आवाज़ आई. सो इससे प्रूव होता है कि उनको सुनाई कम नहीं देता, वो रिस्पॉन्ड नहीं करते नाम को. सो इसमें से कोई भी सिम्टम्स, कम ज़्यादा कैसे भी, आपको डिग्लेड स्पीच के साथ दिखाई दे, एक्चुअली इसमें और भी बहुत ज़्यादा सिम्टम्स है, बट मैं अभी पूरे के पूरे तो आपको नहीं बता सकती, तो आप सोच सकते हो कि बच्चे में डिग्लेड स्पीच के साथ साथ ऑटिज़म भी है. रीना, जैसे आपने अप्रोप्रिएटली कहा कि फादर भी लेट स्पीकर या लेट टॉकर था, तो क्या मेरा बच्चा भी लेट बोलेगा? जब हम ऑटिस्टिक बच्चों की केस हिस्ट्री लेते हैं तो यू मस्ट बी अवेयर काफ़ी बार ये आ जाता है कि फादर भी लेट बोलते लेट बोलते थे. सी एक्चुअली नाउ वी नो व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन डिलेड स्पीच एंड व्हाट इज़ अ स्पीच ऑफ अ ऑटिस्टिक चाइल्ड. सो फादर लेट बोलते होंगे, बट इट वॉज प्लेन डिलेड स्पीच. फादर वॉज नॉट शोइंग एनी साइंस एंड सिम्टम्स ऑफ ऑटिज्म, यू नो. ही हैड गुड प्ले स्किल्स, ही हैड गुड लिसनिंग स्किल्स, ही हैड गुड सोशल स्किल्स. वेरी ट्रू. बट ये कॉमनली पाया जाता है कि बच्चा जब स्पेक्ट्रम पे है तो हिस्ट्री में इनवेरिएबली आपको दिखेगा कि द फादर वॉज लेट बोला है. कई सारी बार मुझे पेरेंट्स कहते हैं कि मेरा बच्चा एक जगह पर नहीं बैठता है, सुनता ही नहीं है, यू नो, तो और बोल भी नहीं रहा है, डिलेड स्पीच है या ऑटिज्म है या जो भी डायग्नोसिस है. तो कैसे पता चले कि बच्चा स्पीच थेरेपी में जाने के लिए रेडी है? क्या क्या उसके क्या कहेंगे प्री रिक्विजिट्स होते हैं? सी ऑब्वियसली आपने बोला है कि डिलेड स्पीच है, बट उसके साथ ये भी है कि बच्चा एक जगह पर नहीं बैठ रहा, मैं जब बुलाती हूँ तो मुझे देखता नहीं है. दैट मीन्स मोस्ट प्रोबेबली द चाइल्ड इज़ ऑन स्पेक्ट्रम. तो ऐसे बच्चे आई कॉन्टैक्ट नहीं देंगे, नेम को रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे, इंस्ट्रक्शंस फॉलो नहीं करेंगे. सो इवन 10 times इफ़ यू से बैठ जाओ, द चाइल्ड इज़ नॉट गोइंग टू सिट. डेफिनेटली हाइपर एक्टिव होंगे, इम्पल्सिव होंगे, एट द टाइम्स एग्रेसिव होंगे, विथ मेनी रिपीटेटिव मूवमेंट्स होंगे. सो ऐसे बच्चे को बिठाना ये स्पीच थेरेपिस्ट के स्किल पे टोटली डिपेंड करता है. कई सारी बार मुझे पेरेंट्स पूछते हैं कि मेरा बच्चा नर्सरी राइम्स गा लेता है, गाने गा लेता है, यू नो, बोल भी लेता है रादर बाबा मामा दादा, लेकिन वो ना उसको यूज़ नहीं करता, इस्तेमाल नहीं करता, तो ये क्या होता है मतलब? सी कुछ ऑटिस्टिक बच्चे दे रिपीट व्हाट दे हियर, यानी जो भी सुनते हैं वो रिपीट कर देते हैं. इसे ही हम इको ले लिया कहते हैं. जैसे कि हम बहुत बड़ी पहाड़ी के सामने खड़े होकर जब चिल्लाते हैं तो हमें वही साउंड वापस आ जाता है. ये इको ले लिया दो प्रकार का होगा. वन विल बी इमीडिएट, यानी जैसे कि बच्चे ने कुछ सुना इमीडिएटली वो बोल देगा. एंड अनदर विल बी डिलेड, कि जैसे उसने सुबह सुना है इट मे कम इन द इवनिंग, इट मे कम सेकेंड डे, तो बहुत बाद में हो सकता है. अब ये बच्चे आपको पता है कि कंटिन्यूसली उनको अच्छा लगता है कि गाने सुनो, नर्सरी राइम्स सुनो, और मदर्स भी व्हेन दे आर बिजी, यू नो, वो तुरंत कोई सीढ़ी लगा देंगे वेयर द चाइल्ड विल बी हैप्पी एंड द मदर इज़ ऑल्सो हैप्पी कि चलो मैंने बच्चे को, एंड अगेन दे फील अरे राइम्स ही तो सुना रही हूँ, मीन्स आई एम डूइंग समथिंग गुड. बट इफ वेन ही कीप्स हियरिंग राइम्स, सॉन्ग्स, नंबर्स, अल्फ़ाबेट, सपोज इफ द चाइल्ड इज गोइंग टू प्ले स्कूल और समथिंग, वहाँ पे अल्फ़ाबेट नंबर्स होते ही रहते हैं, तो ही विल कीप ऑन रिपीटिंग दिस थिंग्स. द अंडरलाइन थिंग इज विदाउट नोइंग द मीनिंग ऑफ इट. जब हम भी कोई गाना सुनते हैं तो इमीजिएटली हम इसके बारे में ही सोचते हैं
कि what does that mean? रिदम पकड़ते हैं दे रिदम पकड़ते हैं दे विल सिंग ब्यूटिफुली यू कैन से देयर प्रोनाउंसिएशन भी बहुत अच्छा होगा बट वो क्या बोल रहे हैं ये उनको खुद को उसका पता नहीं है तो ये बोलना दे आर यूजिंग फॉर सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर लाइक व्हेन दे फ्लैप हैंड्स यू नो दिस इज अ सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर दे आर हैप्पी वो खुश हो जाते हैं इसमें दे गेट स्टिम्यूलेशन सो इकोलेलिया इज यूज टू डिराइव प्लेजर फ्रॉम इट और इट्स फॉर सेल्फ स्टिम्यूलेशन इट्स नॉट रिलेटिंग विथ अदर्स यानी कि जैसे आपने मुझे पहले कहा कि कम्युनिकेशन होता है किसी के साथ बातचीत करते हैं हम तो ये जो बोले जा रहे हैं तो ये लैंग्वेज भी सिर्फ है बट ना सी इफ आई जस्ट सिट हियर एंड से 1, 2, 3 What will happen to you? I mean, no change will take place in your mental or physical state. So this is not communication. So ये होता है कि वो कुछ बोलते तो जा रहे हैं but उसका सामने वाले person पे कोई effect नहीं होता है. They are not relating with somebody. तो इसको हम speech नहीं कहेंगे, language नहीं कहेंगे, इसको हम self-stimulatory behavior equilibrium. You know, आपने मुझे कुछ पूछा कि आपके पास कितने biscuits हैं और मैं कहूँगी 2 इट इज़ अ कम्युनिकेशन बिकॉज मैंने 2 बोला 2 बट आपके क्वेश्चन को रिस्पॉन्ड करते हुए बोला ओके सो जब बच्चा खाली इकोलेलिक है तो वहाँ पर सोशल कनेक्शन बिल्कुल एब्सेंट है ऑल राइट अब ये चीज़ में भी आई कैन सी वन एडवांटेज एक अच्छी चीज़ मुझे दिखती है एज अ स्पीच थेरेपिस्ट वेन द चाइल्ड इज सिंगिंग और वेन ही सेइंग द नंबर्स आई एम श्योर कि इस बच्चे को स्पीच प्रोडक्शन में कोई भी डिफिकल्टी नहीं है सो फॉर मी इट्स अ बूम मैं उसको सिखाना मेरे लिए बहुत ईजी होगा बट ये बच्चा जो इकोलेलिक है राइट नाउ आपको बता नहीं सकेगा कि मॉर्निंग स्कूल में क्या हुआ क्योंकि उसको लैंग्वेज ही नहीं है सो जब हम इस बच्चे को लैंग्वेज सिखाएंगे उसके बाद ही उसमें ये एबिलिटी आएगी कि वो बता सके आपको कि सुबह क्या हुआ था वो उस लैंग्वेज को कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल यूज नहीं कर रहा है अभी तो हमें वो लैंग्वेज सिखानी पड़ेगी उसको कि जो वो कम्युनिकेशन में यूज़ करे जैसे कि वर्ब्स प्रोनाउंस एडजेक्टिव्स मीनिंगफुली यूज़ करे सो बेसिकली जो मुझे समझ आया वो ये है कि अगर वो सिर्फ रिपीट कर रहा है वो सिर्फ एक सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर है exactly. जो कि एक्चुअली एक अच्छी बात है कि स्पीच प्रोडक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम उसे लैंग्वेज और कम्युनिकेशन में बना सकते हैं डेवलप कर सकते डेफिनेटली कई बार पेरेंट्स मुझे कहते हैं कि मेरा बच्चा ना सिर्फ जितनी ज़रूरत की चीज़ें उतना ही बोलता है लेकिन स्कूल में क्या हुआ किसी ने क्या बोला जैसे ये चीज़ें नहीं आती हैं तो इसको कैसे समझें सी बेसिकली बच्चा जो स्पेक्ट्रम पे है विल रिस्पॉन्ड क्विकर और बेटर यानी अच्छे से और जल्दी से रिस्पॉन्ड करेगा उन्हीं चीज़ों को जो उसको पसंद है यू नो आप उसके नाम लेके बुलाओ ही मे नॉट लुक एट यू बट आप बोलो चॉकलेट इफ़ यू लव चॉकलेट इमीजिएटली ही विल लुक एट द पर्सन हु इज टॉकिंग सो इंटरेस्ट की चीज़ों के बारे में वो जल्दी सीखते हैं अच्छा सीखते हैं सो नेचुरली नीड बेस्ड कम्युनिकेशन जल्दी आ जाता है बिकॉज बच्चे को वो चीज़ चाहिए तो ही विल लर्न टू टॉक ऑल्सो टॉक क्विकर टॉक बेटर आपको पता है रीना कि मेनी बच्चे इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर स्पीच थेरेपी दे गो मेनली फॉर ABA दैट इज़ अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस जहाँ पर सबसे पहले मैंडिंग सिखाया जाता है दैट मीन्स डिमांडिंग थिंग्स सो वॉट दे टीच इज आई वॉन्ट बिस्किट I want chocolate, I want पानी या give me पानी पानी दो बिस्किट दो ये दो See, this is very essential for a child to say. Because ये होगा तो बच्चा frustrate नहीं होगा उसके problem behaviors, जैसे head banging, screaming, shouting, ये सब कम होंगे So this is a good thing. But इसके आगे आप बच्चे को नहीं ले गए उसको बाकी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच आपने नहीं सिखाए सेंटेंस फॉर्मेशन नहीं सिखाया क्वेश्चनिंग नहीं सिखाया तो बच्चा आपको नैरेट कहाँ से करेगा नैरेशन इज़ अ वेरी एडवांस स्किल इन स्पीच तो बच्चे में एबिलिटी चाहिए कि सेंटेंस फॉर्म करे क्वेश्चंस पूछे क्वेश्चंस का आंसर दे
and he must have a wide vocabulary. ये अपने आप से नहीं आता है? I will say if it comes very very rarely, no. हमें हर चीज़ बच्चे को सिखानी पड़ती है. ये सिर्फ उनके लिए जिनको autism है, right? Otherwise तो सब कुछ आ जाता है ना? नॉर्मली बच्चों को सब कुछ आ जाता है, अपने आप आ जाता है. वेरी ट्रू. नॉर्मल बच्चे को हम कभी बिठा के सिखाते नहीं हैं. लेकिन ऑटिज्म में हम नीड बेस्ड और फिर नरेटिव और हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप सिखानी पड़ती है. और जो अपने आप आ गया वो रेयरली आता है. बहुत रेयरली, आई विल से ऑलमोस्ट नहीं के बराबर. ओके. इफ द चाइल्ड इज ऑन स्पेक्ट्रम he will not learn it. Also depends on where is he on the spectrum. Where is he on the spectrum? Definitely. Ki agar mild side mein hai to shayad aa jayega. He will start picking up few things but definitely not everything. Stimulation dene ki zarurat hai. Bahut zarurat hai. Kai sari baar na bacche jaise naam se bulao na to jawab nahi dete, matlab respond hi nahi karte hain. To tab kya kiya jaye aur kaise madad ki jaye? Autistic bachchon ka attention bahut kam hota hai. They have very poor attention. ये attention भी objects की तरफ बहुत ज़्यादा होता है, लोगों की तरफ बहुत कम होता है. ये attention sounds के लिए भी same है. If it is non-speech sound, जैसे कि chocolate का wrapper खुलना या auto start होने का आवाज़, immediately बच्चा respond करेगा. But आप यदि नाम से बुलाओ या कहो यहाँ आओ बैठो, चाइल्ड आपको बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं करेगा. एक रीज़न ये भी है इसके पीछे कि देर इज़ लैक ऑफ ड्राइव टू कम्युनिकेट, यानी वो कम्युनिकेट करना भी नहीं चाहते, मन से इच्छा नहीं होती. इच्छा नहीं होती. दूसरी बात ये है कि उनके लिए वर्ड्स का कोई मीनिंग नहीं है. जैसे मैंने पहले बताया था कि दे डोंट अंडरस्टैंड व्हाट द वर्ड मीन्स. बैठो यानी क्या, मुझे नहीं पता. बुक यानी क्या, मुझे नहीं पता. क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन इज ही इम्पेयर्ड है, बात समझ में ही नहीं आ रही. तो जब आप बुलाते हो कि उसको पता ही नहीं कि आप मुझे, ये मेरा नाम है, आप मुझे बुला रहे हो, सो रिस्पॉन्स बिल्कुल नहीं होता. तो फिर कैसे है? तो जब हम थेरेपी स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पर हम बच्चे को स्पीच के लिए अवेयर बनाते जाते हैं. तो वो धीरे धीरे उसका कॉम्प्रिहेंशन इम्प्रूव होता है, वर्ड्स का मीनिंग समझ में आता है, और उसके बाद उसके नाम को रिस्पॉन्ड करना हम आसानी से सिखा सकते हैं. सो बेसिकली थेरेपी से ही आएगा कुछ. yes, ऐसा है जो घर पर कुछ कर सके पेरेंट्स? आप ये भी कर सकते हो, एक सिंपल ट्रिक बताती हूँ मैं आपको. कि जैसे ही आपने कहा अमित, वो नहीं रिस्पॉन्ड करने वाला है, तो आप उसके सामने जाओ. सपोज उसको चॉकलेट बहुत पसंद है, तो आप हाथ में अ पीस ऑफ चॉकलेट पकड़ो, बोलो अमित, बिकॉज देर इज़ अ चॉकलेट इन योर हैंड, ही विल लुक एट यू. व्हेन ही लुक्स एट यू, आप इमिजिएटली उसको रिवॉर्ड दो. ये जब बार बार होगा तो ही विल एसोसिएट कि जब मम्मी अमित बोलती है मुझे चॉकलेट मिलता है, एंड देन ही मे स्टार्ट रिस्पॉन्डिंग टू हिज नेम. तो कई बार पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चा ना पॉइंट करके चीज़ नहीं मांगता. जैसे अगर डायग्नोसिस है ऑटिज़म का, वो पकड़ के लेके जाता है और हाथ पेरेंट का वो चीज़ पे रख देता है, तो पॉइंटिंग नहीं आती है. तो क्या करा जाए ऐसे टाइम पर? बच्चे को यदि पॉइंटिंग करना है तो उसके पहले उसमें जॉइंट अटेंशन आना बहुत ज़रूरी है. जॉइंट अटेंशन यानी क्या? यदि मैं कहूँ रीना वहाँ पे फ्लाई है या वहाँ पे कुछ है, तो आप मुझे नहीं देखोगे, आप वो चीज़ की तरफ देखोगे. बच्चों में जहाँ जॉइंट अटेंशन नहीं होता है तो वो आपको ही देखते रहेंगे. वो वहाँ नहीं देखेंगे जहाँ आप दिखा रहे हो. और ये जब तक नहीं आएगा तब तक पॉइंटिंग बच्चा नहीं कर पाएगा. ये जॉइंट अटेंशन स्किल कम्युनिकेशन और सोशल स्किल्स में बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है. जनरली बच्चे को 9 to 15 मंथ्स में पॉइंटिंग आ जाना चाहिए. 100 साल में यानी क्या? ओके, अराउंड दैट डेफिनेटली. बट जैसे आपने अप्रोप्रिएटली कहा, हमारे बच्चों में ये डेवलप नहीं होता, तो उनको मॉडलिंग के द्वारा हम सिखा सकते हैं. जैसे मैं करके दिखाऊंगी, बिस्किट. सो आई विल पॉइंट एंड द चाइल्ड
is supposed to point with me. So, मुझे देख के वो मुझे follow करे. ये तब भी possible है if बच्चे के साथ imitation skill है. यानी मैंने point किया तो he should be able to point. और अगर वो नहीं point कर पा रहा है, जिस बच्चे में imitation नहीं है, वो point नहीं कर पाएगा. तो उनके लिए मैं आपको एक very easy method बताती हूँ. You pop, you blow bubbles. And then you point to a bubble and pop it with your finger. So you know he gets lot of practice of pointing, and then imitating you becomes very very easy for that's such very a child. Good. Yeah, that's a very good trick. Yeah, but इसके साथ भी कई बच्चे नहीं सीख सकते हैं. Okay. So for them, what we use is hand-on-hand method. यहाँ पे मैं बच्चे के हाथ पे मेरा हाथ रखूँगी, उसके thumb पे मेरा thumb, उसके फर्स्ट फिंगर पे मेरा फर्स्ट फिंगर एंड आई विल शेप हिज हैंड इनटू पॉइंटिंग. सो लॉट ऑफ शेपिंग टेक्स प्लेस हियर. और पॉइंटिंग भी कहाँ करूँगी, जो चीज़ उसे चाहिए. एंड व्हेन दिस हैपन्स इमीडिएटली ही इज गिवन द ऑब्जेक्ट जो उसको चाहिए था. अभी स्टार्टिंग में मैं उसको 100% प्रॉम्प्ट यानी 100% हेल्प दे रही हूँ. फिर धीरे धीरे ग्रेजुअली मैं ये प्रॉम्प्ट कम करती जाऊंगी एंड आई विल ब्रिंग द चाइल्ड टू 0% प्रॉम्प्ट. एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आप कभी नहीं भूलेंगे कि व्हेन यू आर टीचिंग अ चाइल्ड एनी स्किल यू हैव टू यूज लॉट्स ऑफ रीइन्फोर्समेंट्स. बच्चे को रिवॉर्ड करते करते आप सिखाओगे तो वो जल्दी सीखता है. मेनी पेरेंट्स मुझे ये भी पूछते हैं कि यदि हम बार बार उसको चॉकलेट देते रहेंगे तो ही विल बिकम डिपेंडेंट. एंड नो, आई विल टेल यू, इट नेवर हैपन्स. बिकॉज आपको पता होना चाहिए कि कब आपने रीइन्फोर्समेंट रिड्यूस करना है. चॉकलेट से वाओ, वेरी गुड, हाई फाइव से भी जा सकते हैं. इनिशियली इट हैज़ टू बी अ टेंजिबल, यानी से फॉर एग्जांपल चॉकलेट. सी मेनी टाइम्स क्या होता है, जब मदर्स काम करते हैं दे पिक अप अ चॉकलेट बच्चे के मुंह में डाल देते हैं. आई ऑलवेज से जैसे कि पहले हम पोस्ट बॉक्स में पोस्ट लेटर डालते थे, उठाया डाल दिया. सी बेसिकली रीइन्फोर्स जब बच्चे को करते हैं तो वॉट यू हैव टू रिमेंबर कि चॉकलेट देते समय आपका फेस पे दिखना चाहिए कि यू आर सो हैप्पी, वाओ दैट्स ग्रेट. एवरी टाइम व्हेन आई गिव अ पीस ऑफ चॉकलेट इफ आई से दिस, ग्रेजुअली चाइल्ड फील्स वाओ दैट्स ग्रेट इज इटसेल्फ अ रीइन्फोर्समेंट. एंड देन ग्रेजुअली यू कैन स्टॉप गिविंग फेड द चॉकलेट. ग्रेजुअली यू नो यू कैन इवन फेड दैट वाओ एंड ग्रेट ऑल्सो. Many times what I have seen, you know, for simple, simple things, people keep, you know, praising the child so much. Again, it becomes abnormal. एक बार child, बच्चे ने वो skill पूरी तरह से सीख ली, then gradually even your, you know, it's very simple for him. So you need not use all that reinforcement, क्योंकि वो आपको अगले skill में वापस use करनी है. Right. कई बार मुझे parents कहते हैं कि बच्चे ना एक भी इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं करते हैं, लेकिन वो इधर आओ बैठो या जो भी जैसे कुछ फॉलो ही नहीं करते, तो ऐसे क्या करा जाए ऐसे बच्चों में? फॉलोइंग इंस्ट्रक्शंस इज अ वेरी चैलेंजिंग जॉब फॉर देम. यानी इंस्ट्रक्ट की हुई चीज़ करना उनके लिए डिफ़िकल्ट है. तो इसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, मैं आपको थोड़ी बहुत टिप्स दे सकती हूँ. सबसे पहले जब आप बच्चे को कोई कुछ चीज़ बताने जा रहे हो कि ये करो वो करो, सी टू इट दैट वो आपकी तरफ अटेंशन दे रहा है. इफ द चाइल्ड इज बिजी प्लेइंग विद समथिंग, वो ऐसे दिखेगा जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं. तो आप बच्चे के पास जाओ, उसके साथ आई कॉन्टैक्ट दे दो, और फिर यदि आप इंस्ट्रक्शन दोगे तो मोर चांसेस कि बच्चा वो इंस्ट्रक्शन फॉलो करेगा. कई बार हमने क्या देखा है कि मदर इस तरीके से बोलती है, इधर आ जाओ अमित. सो अमित होने के बाद बच्चा देखता है कि अरे मम्मी मुझे बुला रही है, बट उसकी इंस्ट्रक्शन तो पहले ही खत्म हो गई है, इधर आओ अमित. एंड ही फाइंड्स अरे ये अमित अमित बोलती है, कुछ बोलती ही नहीं. सो इवन टू रिस्पॉन्स टू नेम कॉल कम होता जाएगा. तो आपको एक चीज़ अच्छे से याद रखनी है कि फर्स्ट यू कॉल आउट अमित,
pause for a second, let the child look at you and then aap bologe, ajao. You will see that the child responds much better. Okay. So, uske eye level par aana hai aur pehle uska naam bulana hai. Naam bulana hai, fir aapko aur fir instructions deni. Okay. Jab aap instructions dete ho, to you have to be very specific. Jaise hands down, mummy bolti hai, kitni baar bola tumko hands flap mat karo, niche nahi rakh sakte ho kya? It's too big. You know, it's gone. Yeah. Literally gone. So, you just have to say hands down. And he will understand it much, much better. Again, same thing. Instruction has to be short and simple. Baitho. While aake baith jao na beta. You know that baith jao na beta kahin ka chala gaya. Giving instructions mein hamesha language positive honi chahiye. Jaise ki baitho. Eh, utho mat. Bar bar utte rehte ho. Utho mat. Bhago mat. Muh mein mat dalo. You know that kind of thing. And if you observe ye, jab hum English mein bolte hain, don't run, don't move. और आपको पता है ये बच्चे हमेशा लास्ट वर्ड पे ज्यादा ध्यान देते हैं तो रन करेंगे इवन इकोलेलिया में दैट चाइल्ड सेज रन सो मेनी टाइम्स इट हैपेंस कि पुअर चाइल्ड ही इज अंडरस्टैंडिंग मूव रन एंड नॉट इवन डोंट रन इज नॉट इवन लिसनिंग टू द डोंट फर्स्ट या इट्स ऑलवेज निग्लेक्टेड द इनिशियल फ्रेज इज ऑलवेज निग्लेक्टेड एंड मोर अटेंशन इज पेड एट द लास्ट वर्ड देन व्हाटएवर यू वांट टू टेल टेल वेरी क्लियरली Don't ask him. Bachcho chalo abhi puzzle karte hain. You know, many times even normal bachcha bolega, help, I don't want to do. So if you want the child to do something, just tell it very precisely, correctly. Aajao, puzzle karenge. No asking. That's a wonderful tip. Lovely. Wohi instructions initially le lijiye. जो नेचुरल सराउंडिंग में बार बार आपको फॉलो करने की सुविधा मिलेगी जैसे मैं सिखाऊं क्लोज योर आईज आंखें बंद करो इन अ डेज टाइम हाउ मेनी टाइम्स आई कैन आस्क द चाइल्ड टू क्लोज हिज आईज बट यदि मैं बैठो सिखाऊं इनिशियली बिकॉज दे नीड लॉट ऑफ रिपीटेशंस तो आई कैन यूज दैट इंस्ट्रक्शन थ्रू आउट द डे बिकॉज चाइल्ड इज इंपॉर्टेंट ऑलवेज रनिंग रोमिंग सो आई कैन ऑल द टाइम टीच हिम बैठो बैठो विच विल बी वेरी वेरी यूजफुल अगेन जब हम इंस्ट्रक्शन फॉलो करना सिखा रहे हैं वी हैव टू री इन्फोर्स रिवॉर्ड जो बच्चे को पसंद है ये रिवॉर्ड भी इमीडिएटली एक्चुअली 0.5 सेकंड के पहले देना चाहिए मेनी टाइम्स यू नो मदर्स यहाँ वहाँ देखते हैं धुआं भी सो इट्स नो मोर अ रिवॉर्ड तो वो परफॉर्म टास्क होने के इमीडिएटली बाद यदि आप रिवॉर्ड दो तो यू गेट बेटर एंड बेटर रिजल्ट्स और एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं ये बताना चाहती हूँ कि व्हेन आई गिव इंस्ट्रक्शन टू द चाइल्ड यहाँ आओ और बच्चा नहीं आता इमीडिएटली मैंने उठ के बच्चे के पास जाना चाहिए उसको पकड़ के मेरे पास लाना है फॉलो थ्रू करना बिल्कुल करना है अब काफ़ी बार क्या होता है मदर इज बिजी ऑन द फोन आधा घंटा बात चल रही है उसमें दो चार बार अरे बैठो ना इधर आओ ना बैठो ना यू नो द चाइल्ड सिर्फ बोलने के लिए बोला बोलने के लिए बोला तो जब आपको पता है कि अभी मैं फॉलो थ्रू नहीं कर सकती तो इंस्ट्रक्शन प्लीज डोंट से एनीथिंग वेरी ट्रू बट यदि आपने बोला है तो अटमोस्ट नेसेसरी कि यू हैव टू फॉलो कई बार पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चा ना उनका रोबोट जैसे बोलता है यू नो तो यानी कि आप समझे मैं क्या कहना चाह रही हूँ जिस exactly. तरीके से हम बात कर रहे वैसे नहीं करता है तो इस इन बच्चों के साथ क्या कर सकते हैं से जब हम एक दूसरे के साथ बोलते हैं तो हम अपना टोन पिच लाउडनेस रिदम सब कुछ चेंज करते हैं फॉर एग्जांपल आई थिंक ये एग्जांपल के थ्रू ही मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगी एक सिंपल सेंटेंस लेते हैं आपने एप्पल खाया इट्स अ प्लेन सेंटेंस नाउ इफ आई से आपने एप्पल खाया इस आपने कैसे खाया यू नेवर ईट आप कभी खाते ही नहीं हो आपने एप्पल खाया मीन यू कैन ईट बनाना बट हाउ कम यू आर ईटिंग एप्पल आपने एप्पल खाया दैट मीन्स यू वेर सपोज टू कट इट नॉट ईट
Wow, so by changing my voice, my tone, my loudness, according to the meaning, makes my speech more effective. This is called prosody, which we use a lot, you know. Without understanding, we keep using it. It makes our communication interesting as well as effective. ये बच्चों के साथ, autistic बच्चों के साथ, उनका आवाज़ बहुत flat होता है, toneless होता है. उनका speech flow नहीं करता. It comes in burst, you know. And that's why, जो आपने कहा कि वो robotic sound जैसे लगता है. तो basically, एक tip मैं ये देना चाहूँगी कि we should avoid using monotonous voice. और ये तब ज़्यादा यूज़ होता है जब आप कुछ रिपीटेडली उसको ड्रिल करा रहे हो किसी वर्ड का, सेंटेंस का. इवन हम लोग मोनोटोनस हो जाते हैं. तो बच्चे का तो मोनोटोनस होना बहुत नेचुरल है. यहाँ पे भी मैं एक सिंपल चीज़ बताऊँगी. वी हैव टू मॉडल हाउ वी चेंज. जैसे कि समझो देर इज़ अ चाइल्ड और मदर, दोनों बैठे हैं. बच्चा बोलता है मम्मा चॉकलेट दो. मम्मा बोलती है नहीं अभी नहीं. Then how do I model? I said, Mama, please. Then, oh, please. Please, Mama. So when I model like this, you know, children pick this up. Yeah, how they have to change their voice, how they have to change the tone. So modeling द्वारा भी हम इन बच्चों को ये अच्छे से सिखा सकते हैं. और ये भी सिखाने की ज़रूरत है, अदरवाइज बच्चे monotonous speech में बोलेंगे. काफ़ी सारे बच्चों के साथ जिनके साथ हमने खुशी में जब थेरेप्यूटिक लिसनिंग किया तो ये प्रोसोडी अपने आप से आ गई थी. तो समवेयर इन द मैकेनिज्म ऑल्सो कुछ होगा शायद. मे बी बिकॉज दे आर नोन टू रिस्पॉन्ड टू सम फ्रिक्वेंसीज बेटर और कुछ फ्रिक्वेंसीज को रिस्पॉन्स नहीं करते. सो कई सारे बच्चों के साथ जिनके ऐसे फ्लैट स्पीच थी उनकी इट स्टार्ट्स फ्लोइंग. दैट्स वेरी गुड. या कईयों के साथ ऐसी हुई थी. कई सारी बार पेरेंट्स ये भी कहते हैं कि ना बच्चे जोक नहीं समझते, हम उनको टॉन्ट मार दें, यू नो व्यंग जिसको कहते हैं, तो वो लोग वो भी नहीं समझ पाते हैं. तो इसको कैसे आप एक्सप्लेन करोगे? देखो फॉर ऑटिस्टिक चाइल्ड जोक समझना बहुत डिफिकल्ट है. क्यों? क्योंकि हम जब बोलते हैं तो दे टेक इट लिटरली. मीन्स वॉट आई से दे थिंक इट इन दैट डायरेक्शन. सो यदि मैं कहूँ आई हैव बटरफ्लाइज इन माई स्टमक, दे विल नॉट अंडरस्टैंड दैट आई एम एंशियस. दे विल वंडर अरे इसके पेट में बटरफ्लाइज गए कैसे अंदर, कैसे है इनके पेट में बटरफ्लाइज, यू नो. सो ये होता है क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट समझना उनके लिए डिफिकल्ट है. कॉमन सिंपल कॉन्सेप्ट्स आर जैसे ये बुक है, ये पेंसिल है. ही कैन टच द ऑब्जेक्ट, ही कैन फील द ऑब्जेक्ट फिजिकली. दे अंडरस्टैंड बेटर. बट कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं कि जिसे बच्चा टच नहीं कर सकता, फिजिकली फील नहीं कर सकता. तो लाइक पीटी, मुझे उस पर बहुत दया आई. इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर ऑटिस्टिक चाइल्ड टू अंडरस्टैंड. दिस इज व्हाट आई मीन बाय एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स. बहादुर बनो या व्हाटएवर दोस काइंड ऑफ थिंग्स. सो यदि आप ये बच्चे को जोक सिखाना चाहते हो तो स्टार्ट फर्स्ट विथ विजुअल ह्यूमर. जैसे कि कॉमिक बुक में आता है या कार्टून्स में आता है. पहले उसे इसके लिए एक्सपोज करो. उसके बाद में ये जोक्स आप डेली एक्टिविटी में करके उसको बताने की कोशिश करो. फॉर एग्जाम्पल मैं शर्ट उल्टा पहनूंगी, द बटन्स विल बी बिहाइंड एंड देन आई विल से अरे मेरे बटन्स कहाँ गए. सो ही विल अंडरस्टैंड दैट. या तो मैं बटन ऊपर नीचे लगाऊंगी एंड उसको दिखाऊंगी अरे यहाँ देखो मैं बटन लगा ही नहीं सकती. सो इस डेली एक्टिविटीज के थ्रू यदि हम उनको जोक समझाने लगे तो देन लेटर स्टेज में उसको बोला हुआ जोक की मीनिंग समझने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है. सार्केज्म समझना उनके लिए बहुत डिफिकल्ट है क्योंकि उसमें हम जो कहते हैं उसके बिल्कुल अपोजिट मीनिंग होता है. यानी मम्मा को बहुत गुस्सा, जैसे मम्मा ने केक बनाया, अपना बच्चा जाके बोलता है मम्मा दे दो ना. मम्मा एक पीस दे देती है. ही गोज एंड सेज मम्मा और दो ना. शी सेज नहीं अभी गेस्ट आने वाले हैं अभी नहीं खाएंगे. और दो ना, और दो ना. इट गोज ऑन एंड देन मम्मी रियली गेट्स एंग्री
और वो बोलती है ये लो पूरा का पूरा तुम अभी खा लो. She is saying this with sarcasm. The normal child will retract. नहीं नहीं now I can't eat. But an autistic child will sit there happily and eat the whole cake because he didn't understand what she meant. So ये भी आपको daily activities में ज़्यादातर सिखाना है, point out करना है और सिखाते रहना है. अंडरस्टैंड नहीं भी करते हुए यदि बच्चा जोक शेयर कर रहा है तो इवन आई विल से दैट इज़ गुड, क्योंकि जब बच्चे जोक्स वगैरह शेयर करते हैं तो बाकी बच्चों के साथ फ्रेंडशिप बढ़ाना उनके लिए इजी है. कैसे पता चले कि स्पीच थेरेपिस्ट, मतलब कि वो जिस बंदे के पास जा रहे हैं वो एक स्पीच थेरेपिस्ट है पहली बात तो, वो क्वालिफाइड है कि नहीं, और अगर कोई स्पीच थेरेपिस्ट सही काम नहीं कर रही है तो कोई रेगुलेटरी बॉडी है जो उसको गवर्न करती है कि तुम सही नहीं कर रहे हो, तो इसके बारे में कुछ आप बता सकोगे? डेफिनेटली जब आप किसी के पास जाते हो तो आपको डेफिनेटली चेक करना है कि उसकी डेजिग्नेशन क्या है. मैंने बहुत बार देखा है कि से स्पेशल एजुकेटर डज स्पीच और वो कहती है मैं स्पीच थेरेपी कर रही हूँ, दिस इज नॉट प्रॉपर. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कई सारों को जानती हूँ जो कहते हैं कि हाँ मैं तो एक ये थेरेपिस्ट हूँ वट एवर आई वुड नेम, बट मैं स्पीच भी करती हूँ, मैं स्पेशल एड भी करती हूँ. Exactly. तो आजकल ये बहुत हो रहा है. सो दैट शुड नॉट बी एक्चुअली डन बिकॉज चाइल्ड विल नॉट गेट एनी हेल्प दिस वे, इजंट इट? सो स्पीच थेरेपिस्ट आर रजिस्टर्ड, वी आर सपोज टू रजिस्टर under RCI, that is Rehabilitation Council of India. And every 5 years we have to renew our membership. And it depends on how many workshops you have attended, how many seminars you have attended. So all those are needed. It's very much needed. You have to keep on updating your knowledge. Otherwise aapne 20 saal pehle kuch seekh liya and you keep practicing, that doesn't work. So you have to update your knowledge, it's compulsory. बट रीना लेट मी टेल यू वन थिंग, आज बॉम्बे में ऐसी कितनी सारी स्पीच थेरेपिस्ट है कि जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया ही नहीं है और फिर भी प्रैक्टिस कर रहे हैं. बिकॉज हु केयर्स, हु बॉदर्स, देयर इज नोबडी कमिंग एंड चेकिंग कि आपने किया है रजिस्ट्रेशन. सो जो जा रहा है वही चेक स्पीच थेरेपिस्ट करना चाहिए. एंड इट्स नॉट गुड कि आपको यदि करना है रजिस्ट्रेशन और आप नहीं करते हो, यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग. एग्जैक्टली, इज़न्ट इट? और रेटिंग की सिस्टम तो है ही नहीं. There is no way कि आपको पता चलेगा कि कौन सी स्पीच थेरेपिस्ट अच्छी अच्छी इन द सेंस प्रॉपर है आपके बच्चे के लिए. यहाँ पे मैं कुछ और बातें बताना चाहूँगी. स्पीच थेरेपी इज़ अ वेरी वेरी वास्ट फील्ड. पता है हम कितने डिसऑर्डर्स के साथ डील करते हैं? स्टैमरिंग चिल्ड्रन, पता है आपको, हार्ड ऑफ हियरिंग यानी जो बच्चे कम सुनते हैं, स्टैमरिंग यानी तोतलाते तोतलाते हैं, क्लेफ्ट पैलेट एंड लीप कि जैसे आपका लीप और क्लेफ्ट में लीप और पैलेट में क्लेफ्ट हो जाता है, सेरेब्रल पल्सी चिल्ड्रन, ग्लोबल डिले चिल्ड्रन, देन वी हैव अफेजिया, वी हैव प्यूबरफोनिया. इतना ही नहीं बट वी आर सपोज टू डू हियरिंग असेसमेंट ऑल्सो एंड डिस्पेंसिंग ऑफ हियरिंग एड्स. एवरीथिंग कम्स अंडर स्पीच थेरेपी. खाली ये नहीं कि इतने सारे डिसऑर्डर्स है, द एज रेंज भी बिल्कुल टॉडलर के साथ शुरू होके जेरियाट्रिक पॉपुलेशन. अफेजिया होता है आफ्टर 60, 65, 70. सो अ वाइड एज रेंज, नंबर ऑफ डिसऑर्डर्स. सो एक पर्सन के लिए हर चीज़ का इन डेप्थ नॉलेज होना, और वो भी काफ़ी नहीं है, अपडेट करते रहना. एंड एक्स्पेशली जब आप पूरा दिन क्लिनिक में बैठे हो, नॉट पॉसिबल. सो आपने क्या करना चाहिए, यू फाइंड आउट कि ये स्पीच थेरेपिस्ट है वो कौन से टाइप के केसेस लेते हैं. क्योंकि काफ़ी स्पीच थेरेपिस्ट खाली हियरिंग असेसमेंट और हियरिंग एड डिस्पेंसिंग करते हैं. और अगर ऐसे बंदे के पास आप चले गए अपना बच्चा ऑटिज्म का लेके तो उसको कुछ नहीं पता होगा. कुछ नहीं पता होगा. आई नो अ स्पीच थेरेपिस्ट, ही वॉज टेलिंग मी, शुभांगी एक बात बता, मेरे पास एक बच्चा आता है ना वो मुझे कभी देखता ही नहीं है. मीन्स ही डिडंट नो कि लेस आई कॉन्टैक्ट इज अ सिम्टम ऑफ ऑटिज्म, बिकॉज वो मेनली हियरिंग असेसमेंट करता है, हियरिंग एड डिस्पेंस करता है. सिर्फ इतना ही नहीं, पेरेंट को देखना है कि RCI में रजिस्टर्ड है, बट ये भी कि वो किस में स्पेशलाइज्ड, स्पेशल ज़्यादा किस में काम कर रहा है. एंड यू नो सच अनफॉर्चुनेट थिंग,
कि काफ़ी थेरेपिस्ट ये कहते भी नहीं कि मैं इस बच्चे को नहीं लूँगा. दे विल गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन. देन पेरेंट्स विल थिंक अरे मेरे बच्चे में कुछ नहीं हो रहा है. देन शी विल गो टू अनदर थेरेपिस्ट. मे बी दैट पर्सन इज डूइंग समथिंग एल्स. सो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है फर्स्ट फाइंड आउट करो कि उनका मेन केस लोड क्या है. कितने साल के लिए वो उसमें काम कर रही है. क्योंकि अब लास्ट मंथ से मैं इसमें काम कर रही हूँ, दैट डजंट क्वालिफाई मी फॉर समथिंग एल्स. आप जब थेरेपी में जाते हो तो पूछो कि आप ये क्या कर रहे हो, ये क्यों करना है, ये करने से मेरे बच्चे में क्या फ़र्क आएगा. आई ऑलवेज इंकरेज पेरेंट्स टू आस्क मी क्वेश्चंस. इवन आई टेल देम कि देखो आप मुझे पैसे दे रहे हो सो आपका हक बनता है पूछना. बट दे ऑलवेज थिंक अपोजिट रीना. मैं पूछूंगी उनको बुरा लगेगा, उनको क्या लगेगा, एंड दे हेजिटेट आस्किंग. दिस शुड नॉट हैपन एट ऑल. इट्स द राइट टू आस्क. बट ये सब मन में कि फिर वो क्या कहेगी, फिर वो मेरे बच्चे को अच्छे से नहीं सिखाएगी, मेरे बारे में क्या सोचेगी, ये मैं इसलिए कह रही हूँ रीना क्योंकि आई नो वन मदर. शी सेड मैं किसी और स्पीच थेरेपिस्ट के पास एक साल से ज़्यादा भी जा रही हूँ. तो नेचुरली आई से कि ओके आपने क्या क्या सिखाया है, बच्चे को क्या क्या आता है. वो बोली वो तो मुझे खाली रिंग्स डालना और ब्लॉक्स लगाना सिखा रहे थे बच्चे को एक साल से. तो मैंने बोला वो आ गया. नहीं अभी तक आता ही नहीं है. दूसरी एक मदर ने मुझे बोला मैं एक डेढ़ साल से एक थेरेपिस्ट के पास जा रही हूँ, वो मेरे बच्चे को स्टोरी सुनाती है जैसे कि थर्स्टी क्रो या कुछ और. एंड लुक एट इट रीना, दैट चाइल्ड हैड जीरो रिसेप्टिव लैंग्वेज. उसे कुछ भी समझ में नहीं आता था कौवा क्या है. तो वॉट इज द पॉइंट इन टेलिंग हिम थर्स्टी क्रो की स्टोरी. बट दिस इज वॉट हैपन्स. सो बेस्ट सोर्स इज बाकी पेरेंट्स को पूछो, यू नो, उनको पूछो कि कौन थेरेपिस्ट है, वो किस बच्चों के साथ काम कर रही है, वो कैसे सिखाती है, वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करती है. इफ़ यू नो ऑल दिस इंफॉर्मेशन. जैसे कि काफ़ी बार मेरे पास जब पेरेंट्स आते हैं तो इंट्रोडक्टरी सेशन के बाद मैं कहती हूँ कि सी मैं ऐसे ऐसे काम करूँगी, ये चीज़ें इतनी बार आपको करनी पड़ेगी. एंड यू नो मदर स्टॉप्स मी सेइंग मालूम है मुझे वो पेरेंट ने बताया है. एंड समटाइम्स आई रियली वंडर कि इतना हमारे बारे में वो जानते हैं ए टू जेड. बट आई एम हैप्पी बिकॉज ओनली दोज पेरेंट्स कम टू मी हु लाइक माई स्टाइल ऑफ टीचिंग. सो ये उनके लिए भी अच्छा है, ये मेरे लिए भी अच्छा है. तो बेस्ट सोर्स इज आस्क अदर पेरेंट्स. सो क्रेडेंशियल्स भी हैं, RCI भी है, और पता करो कि वो उसी एरिया में कब से काम कर रहे हैं उसी पर्टिकुलर, और दूसरे पेरेंट्स से पूछो. वो इम्पोर्टेंट. प्लस एट द सेम टाइम इम्प्रूवमेंट भी देखो कि एक साल से जा रहे हो, कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा है तो आगे बढ़ो, उससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है. एग्जैक्टली. कई सारी बार ना मुझे पेरेंट्स ये भी पूछते हैं कि भाई स्पीच थेरेपिस्ट के पास अगर हम जाएंगे तो क्या करेगी स्पीच थेरेपिस्ट, हम अंदर बैठ सकते हैं कि नहीं. कई बार तो थेरेपिस्ट लोग पेरेंट्स को बाहर बिठाते हैं और अंदर काम करते हैं. वो मुझे कहते हैं कि अगर हम अंदर बैठेंगे नहीं तो हम कैसे सीखेंगे, हमको करना क्या है. तो आपकी इस बारे में क्या राय है. वेरी ट्रू वीना. लुक एट इट दिस वे. कम्युनिकेशन ये जो है ये 24 आवर्स अ डे चलता है. और वो ये नहीं कि हम एक ही पर्सन के साथ एक ही जगह कम्युनिकेट करेंगे. हम काफ़ी सारे लोगों के साथ काफ़ी सारे डिफरेंट सिचुएशंस में कम्युनिकेट करते रहते हैं. इवन एक छोटा बेबी अब देखो, वो ऐसे ही पड़ा है मस्ती में, सब लोग उसके पास जाएंगे, उससे बात करेंगे, उसके साथ हंसेंगे, उसके साथ खेलेंगे. और यही करने से बच्चे में स्पीच लैंग्वेज और सोशल स्किल्स डेवलप होती है. अब आप सोचो कि थेरेपिस्ट बोलती है कि मैं हाफ एन आवर थ्राइस अ वीक, मंडे वेनसडे फ्राइडे, थ्री टाइम्स अ वीक मैक्सिमम, यू नो, वेयर सम ऑफ देम गिव आई गिव ओनली वंस अ वीक. बट देर आर थेरेपिस्ट हु सी इवन फाइव टाइम्स अ वीक हाफ एन आवर. विल अ नॉर्मल चाइल्ड डेवलप कम्युनिकेशन?
No way. Because at home, he is getting stimulation all 24 hours a day. That is a must, you know. So, autistic bachche ko to isse communication aane wala hai hi nahi. He has to have therapy plus stimulation whole day. So, parent ne ghar par karna chahiye. Obviously, a therapist can't do this. To fir sikhaye kaise? So, mother ke liye isme involve hoke karna. करना ही पड़ेगा और तो ही बच्चा कम्युनिकेट कर पाएगा अदरवाइज वो कम्युनिकेट कर ही नहीं पाएगा सो पेरेंट को अंदर रहना चाहिए बाहर रखना इज नॉट अ गुड आइडिया बिकॉज एज यू सेड कम्युनिकेशन दिन भर होता है दिन भर बिल्कुल सच रीना जो आपने कहा कि ये नेसेसरी नहीं है मेरे लिए मैंडेटरी है मेरा एक भी सेशन मदर के बिना नहीं होता The mother has to sit next to me. So, autistic bachchon ke liye communication as it is bahut difficult hai. Unhe bahut sari repetitions ki zarurat hoti hai. To jab main mother ko ye sikhaun ki kaise kaam karna hai aur jab mother ghar jaake ye kaam kare intense consistent therapy which I keep demanding through and through right from the beginning till the last session. It works wonderfully well. जैसे आपने बताया काफ़ी सारी थेरेपिस्ट मदर को वेटिंग एरिया में बिठाते हैं और रीज़न क्या देते हैं पता है बच्चों ना डिस्ट्रैक्ट होता है आप अंदर हो गए तो अब आप ये सोचो कि मदर के वहाँ रहने से बच्चा डिस्ट्रैक्ट होता है ये बच्चे को खाली मदर नहीं सारे लोगों के साथ बात करनी है सारे डिफरेंट सिचुएशंस में तो कैसे पॉसिबल है पॉसिबल ही नहीं है फॉरगेट अबाउट मदर व्हाट आई एनकरेज इज ईच एंड एवरी मेंबर ऑफ द फैमिली शुड कम एंड लर्न हाउ द थेरेपी शुड बी डन यू नो बिकॉज व्हेन सिबलिंग्स नो दिस एंड दे वर्क विद द चाइल्ड बिलीव मी वी गेट वंडरफुल रिजल्ट्स यू नो दे आर ऑफ देयर हाइट देयर एज द वे दे डू यू नो वी एडवाइज प्ले थेरेपी यू नो वी हैव टू मेक अ कॉन्शियस एफर्ट बट सिबलिंग प्ले थेरेपी के थ्रू ही इतना अच्छा प्रैक्टिस लेता है सिखाता है इट्स रियल अ ट्रीट टू ऑब्जर्व दैट आई एनकरेज इवन ग्रैंड पेरेंट्स टू कम एंड सी द थेरेपी सेशंस बिकॉज नॉट ओनली दे प्रोवाइड स्टिम्युलेशन बट दे गिव लॉट ऑफ सपोर्ट टू मदर दे कम टू नो द हार्डशिप्स अदरवाइज क्या होता है क्या पूरा दिन उसके पीछे पड़ती हो छोड़ दो ना उसको Most of the times they complain like this. But when they see how the work should be done, how often it should be done, wo complaints puri band ho jati hai. Wo mother ko support bhi karne lagte. Shubhangi, mujhe ek aur baat batana ki kitna time lagta hai speech aane ke liye? Kitne saal lagte hain therapy ke liye? Kya factors hain, you know, jo jisse hame pata chale ki speech aa rahi hai karke? See, yahan pe ek nahi, kafi sare factors work karte hain. जिससे डिसाइड होगा बच्चा कब बोलना शुरू करेगा कितना बोलेगा सो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि सीवियरिटी ऑफ सिम्टम्स आपको पता है द मोर सीवियर द सिम्टम्स स्पीच डेवलपमेंट विल बी मच लेस इफ द सिम्टम्स आर लेस द चाइल्ड विल स्टार्ट टॉकिंग मच मच अर्लियर बट इससे ये नहीं कहना है मुझे कि बच्चों को हम कम्युनिकेशन सिखा ही नहीं सकते इवन टू सीवियरली ऑटिस्टिक चिल्ड्रन टीचिंग कम्युनिकेशन इज पॉसिबल इट मे नॉट बी वर्बल नॉन वर्बल बट स्टिल हम सारे बच्चों को कम्युनिकेशन सिखा सकते हैं दूसरा फैक्टर है अर्ली इंटरवेंशन तो इंटरवेंशन तो तब शुरू होगा जब बच्चा डायग्नोस हो जाएगा अब आपको पता है कि काफ़ी बार मुझे मदर्स कहती है साल सवा साल में मुझे लग रहा था कि इसमें कुछ कमी है ये कुछ डिफरेंट है मेरा बच्चा और मैं हर विजिट जब पीडियाट्रिशियन के पास जाती थी एवरी टाइम आई यूज़ टू आस्क कि बताओ ना ये बात नहीं कर रहा है बताओ ना ये बात नहीं कर रहा है एंड ही यूज़ टू से आप खाली पीली परेशान हो वरी कर रहे हो अरे उसको टाइम दो कितना छोटा है बच्चा So still today, Reena, many pediatricians take this attitude of wait and watch. And what they don't understand is
most valuable time we are losing. Another thing is ghar ke bade. You know, itne chote bacche ke sath tum to aise khamkha pareshan ho jati ho. Kitna chota bachcha hai, are shubh shubh bola karo. Ye sab negative kyun bolte ho? Ye socho hi nahi, sab theek ho jayega. Aur uske baad bhi brahmastra, I will call, uska papa bhi to 6-7 tak bolta nahi tha. To bachcha kahan se bolega? You know, to in sab karanon ki wajah se diagnosis hi late ho jata hai. So parents get a diagnosis. So it's again a shock when they get this diagnosis. To kya hota hai? They wait for a few days and go to another pediatrician, or they go to a neurologist, they go to one other person. Pata hai jab wo mere paas aate hain, itni sari files leke aate hain. They have been to so many clinics, so many doctors. Mujhe ye lagta hai ki probably they are visiting so many people with the hope ki koi to bol dega ki aapka bachcha normal hai, usme autism nahi hai. So ye diagnosis late hota hai, uske baad therapy to aur hi late ho jati hai. And therapy late start hogi to aapko pata hai ki speech development will be still delayed further. तीस अब देखो पहले दो फैक्टर्स जो है वो तो बच्चा हमारे पास आता है तब तक वी डोंट हैव एनी कंट्रोल ऑन देम. द थर्ड फैक्टर इज टोटली अंडर आवर कंट्रोल एंड दिस फैक्टर इज इंटेंस एंड कंसिस्टेंट फॉलोअप एट होम. जैसे कि मैंने कहा आपको कि मदर को इन्वॉल्व करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा थेरेपी मदर घर पे करती है एंड दिस इज द की फैक्टर. Unfortunately, you know, many therapists just neglect this. As जैसे आपने बताया कि मदर बाहर वेट कर रही है and then we don't see the results. The fourth factor, when the child starts talking, उसको सोसाइटी का लोगों का एक्सपोजर कितना मिल रहा है. जैसे कि आपको पता है आजकल हम न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं, मदर फादर एंड चाइल्ड. And especially in Bombay, father leaves home जब बच्चा सो रहा है and he returns जब बच्चा already सो चुका है. तो क्या होता है कि the child has only mother with him almost all waking hours. Mother don't have much contact with neighbors also. Have you seen this? आजकल है ही नहीं. है ही नहीं बिल्कुल. एक तो ये भी कारण है कि mothers are so busy. You know, sometimes she goes to a therapist, occupational therapist 5 times a week, speech therapist 3 times a week, and 3 or 4 times to a special educator. I mean, when will she have that, you know, energy, time to have good contact with the neighbors? Another most important reason ye bhi hai ki mera bachcha autistic hai. Main kaise jaun unke ghar? Stigma hai. Stigma hai. To isse kya hota hai? कि बच्चे को अपॉर्चुनिटीज़ ही नहीं है. जब बच्चा बोलने लगता है उसको बाकी लोगों के साथ इंटरैक्ट करना, कम्युनिकेट करना. यू नो, एक सिंपल एग्जांपल से मैं बता दूं आपको कि जैसे मैं पानी पीने लगती हूँ, ही सपोज टू दे से द सेंटेंस मम्मी पानी पीती है. बिकॉज वेन एवर ही टॉक्स ओनली अबाउट मम्मी, ही द चाइल्ड विल कॉल द थेरेपिस्ट मम्मी, ही विल कॉल द टीचर मम्मी. बिकॉज एक्सपोजर ही बहुत कम है और जब तक हम ये एक्सपोजर नहीं बढ़ाएंगे तब तक कम्युनिकेशन हैज़ नो मीनिंग. बट यू नो, समटाइम्स आई फील आई एम फेलिंग टू टेल मदर्स कि ये कितना ज़रूरी है. यू नो, दे आर वेरी रिलक्टेंट टू गो एंड टॉक विद पीपल. वो मुझे वेलकम नहीं करेंगे, बाकी बच्चे मेरे बच्चे के साथ नहीं खेलेंगे, खेलते ही नहीं हैं. And this is most common complaint they have. पेरेंट को कैसे पता चले कि कितनी बार जाना है एक स्पीच थेरेपिस्ट के पास? ये कैसे, मतलब आप कैसे डिसाइड करते हो? ये फ्रिक्वेंसी हम डिसाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू द रेट ऑफ लर्निंग ऑफ द चाइल्ड. इट्स नॉट दैट आई एम फ्री फॉर 3 days a week सो यू कम टू मी फॉर 3 days.
See, hota kya hai ki therapists work on different modalities simultaneously. For example, in the beginning, I will work on imitation skills. I will work on receptive language skills. I will work on expressive language skills. Abhi har ek modality mein first step jab bachcha achieve karega, I will go to the next level. Yadi main aise kahun ki main bachche ko 3 times a week lungi aadha ghanta, maybe mujhe एक महीना लग जाएगा एक स्किल सिखाने में बट जैसे मैंने एक स्किल कैसे सिखाई जाए ये मदर को सिखा दिया एंड शी डज दी दैट थिंग एट होम काफ़ी बार विद इन अ वीक्स टाइम द चाइल्ड लर्न्स दैट स्किल सो द फ्रीक्वेंसी टोटली डिपेंड्स ऑन द रेट ऑफ चाइल्ड्स लर्निंग एंड दैट विल बी डेफिनेटली फास्टर इफ फॉलोअप एट होम इज डन शुभांगी एक बात बताना कैसे पता चलेगा कि कितने साल स्पीच थेरेपी करनी है और कब बस हो गया यू नो लाइक और स्पीच थेरेपी की ज़रूरत नहीं है सो जैसे हमें पता है ऑटिस्टिक चाइल्ड में कम्युनिकेशन बहुत बहुत कम होता है एज़ कम्पेयर टू अ नॉर्मल चाइल्ड फॉर अ नॉर्मल बेबी जब तक वो 3-4 साल का होता है आप कह सकते हो कि ही इज़ ऑलमोस्ट डन विथ हिज कम्युनिकेशन स्किल्स और ये भी आपको पता है कि काफ़ी बार ये एज के बाद में बच्चा हमारे पास आता है तो बच्चे ने कितना बोलना चाहिए एट दैट पर्टिकुलर एज और बच्चा कितना बोल रहा है इसमें बहुत बड़ी गैप है और आपको पता है वाइडर द गैप मोर पीरियड मोर थेरेपी विल बी नीडेड बच्चे को थोड़े से नाउंस आ गए ही कैन नेम टेबल पानी टीवी या थोड़ा सा ईटिंग स्लीपिंग इससे वो कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा टू कम्युनिकेट उसको द होल वोकैबुलरी ऑफ नाउंस वर्ब्स एडजेक्टिव्स एडवर्ब्स प्रेपोजिशंस प्रोनाउंस सब कुछ आना चाहिए नॉट ओनली दैट बट उसे सेंटेंसेस फॉर्म करने आना चाहिए उसे क्वेश्चन का आंसर देने आना चाहिए उसे खुद को क्वेश्चंस पूछने आने चाहिए ही शुड बी एबल टू नैरेट ऑफ अ पैराग्राफ यू कैन से यू नो कि आज स्कूल में क्या क्या हुआ व्हेन चाइल्ड एक्वायर्स दिस एंड नॉट ओनली विथ मी और हिज मदर बट विथ एनीबॉडी इन एनी सिचुएशन वी कैन से वी हैव अचीव्ड ये हुआ उन बच्चों के साथ जो बोलना सीखते हैं बट जैसे कि आपको पता है काफ़ी बच्चे हैं कि जो बोलना नहीं सीख पाते इट्स वेरी डिफ़िकल्ट उनके लिए साउंड्स प्रोड्यूस करना या कंबाइन टू साउंड्स जैसे चाइल्ड में से प प प बट सेइंग इट विद क प इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर देम इजंट इट सो ऐसे बच्चों के साथ वी गो विथ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन और जैसे ही रीना मैं ये वर्ड यूज करती हूँ यू नो पेरेंट जस्ट गो बैक यू नो आई अंडरस्टैंड एवरी पेरेंट वॉन्ट दैट चाइल्ड टू स्पीक डेफिनेटली आई अंडरस्टैंड बट समटाइम्स इट्स नॉट पॉसिबल दैट द चाइल्ड कैन स्पीक सो विथ सच अ चिल्ड्रेन वी डू गो फॉर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्यों बिकॉज जब चाइल्ड कम्युनिकेट नहीं कर पाता आपको पता है लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम बिहेवियर्स आ जाते हैं बच्चा काटेगा मारेगा हेड बैंग करेगा स्क्रीम करेगा क्राइंग करेगा तो फॉर ईच चाइल्ड सम फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन सीखना बहुत बहुत ज़रूरी है काफ़ी बार ये हो जाता है स्पेशली विथ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन समटाइम्स चाइल्ड प्लैटूज जैसे कि प्रोग्रेस ही नहीं दिख रहा है तो ऐसे केसेस में मैं मदर को एडवाइस करती हूँ कि यू कीप वर्किंग एट होम एंड जब आपको थोड़ा सा चेंज दिखने लगे यू कॉन्टैक्ट एंड कम बैक टू मी यू नो देर इज नो पॉइंट जस्ट द चाइल्ड इज नॉट प्रोग्रेसिंग एंड आई कीप सीइंग द चाइल्ड बट जनरली वी शुड ट्राई फॉर मैक्सिमल अचीवमेंट फॉर अ चाइल्ड एंड इफ यू सी कि रिजल्ट्स नहीं दिख रहा है मे बी यू कैन try changing the therapist and not stopping the therapy halfway through. अगर हमने speech therapy बंद कर दी तो क्या ऐसे होगा कि बच्चा वापस पीछे आ जाएगा See, बच्चे की therapy कब stop करनी है the decision should be of the therapist.
मदर इज़ नॉट इन अ पोजिशन टू डिसाइड कि मैं अभी थेरेपी बंद कर देती हूँ. जैसे कि मैंने कहा, जब बच्चा अच्छी तरह से कम्युनिकेट कर पा रहा है काफ़ी सारे लोगों के साथ डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में, तो हम हमारे सेशंस रिड्यूस करने लगते हैं. जैसे कि मेरे पास वंस अ वीक आ रहा है बच्चा, तो आई स्टार्ट सीइंग हिम वंस इन 15-20 डेज, बट आई कीप सीइंग हिम इन ग्रुप थेरेपी. सो आई एम ऑब्जर्विंग द चाइल्ड एंड ग्रेजुअली वी टेपर ऑफ एंड इवेंचुअली वी स्टॉप. एकदम से स्टॉप नहीं करना है. अभी समझो बच्चे ने ये सब एक्वायर किया ही नहीं है एंड मदर डिसाइड्स कि मैं अभी थेरेपी स्टॉप कर देती हूँ. ये अब क्या होगा? इफ शी कंटिन्यूज विद द एक्सरसाइजेस आई हैव गिवन हर, बच्चा वो लेवल पे मेंटेन करेगा बट प्रोग्रेस नहीं होगा, कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा. क्योंकि उसको आगे सिखाना ओनली स्पीच थेरेपिस्ट कैन डू, इजंट इट? सो सेम थिंग आई विल रिपीट हियर कि यदि बच्चा प्रोग्रेस नहीं कर पा रहा है तो आप दूसरी स्पीच थेरेपिस्ट के पास जाओ, लेकिन मिडवे थ्रू आप स्टॉप करोगे, मे बी डिटीरियोरेट नहीं होगा बट प्रोग्रेस भी नहीं होगा डेफिनेटली. कई सारी बार होता है कि बच्चा 7 साल का हो गया, 8 साल का हो गया, 9 साल का हो गया, नहीं बोल रहा है. कई सारे पेरेंट्स तो 10, 11, 12 साल तक भी ट्राई करते रहते हैं, बट अगर ऐसे स्टेट पर आकर अटक गए तो हम और क्या कर सकते हैं? सी द फोकस ऑफ द थेरेपी शुड ऑलवेज बी कम्युनिकेशन एंड नॉट स्पीच. ओके, जैसे आपने कहा कि मेनी टाइम्स थेरेपिस्ट फोकसेस ऑन स्पीच स्पीच एंड स्पीच एंड मेनी टाइम्स द रीज़न इज पेरेंट्स ऑल्सो वॉन्ट दैट, दे वॉन्ट कि मेरा बच्चा बोले बोले. बट एज यू हैव अप्रोप्रिएटली मैंशन, बच्चे की एज बढ़ती जाती है और उससे स्पीच नहीं आता, बिहेवियर्स भी बढ़ते जाते हैं अपने, बिकॉज कम्युनिकेशन का कोई तरीका ही नहीं है. एग्जैक्टली. अब आप देखो कि इन डेली लाइफ सिचुएशन क्या हम नॉन वर्बल कम्युनिकेशन यूज़ करते हैं? कई बार. जैसे कि बॉडी लैंग्वेज, फेशियल एक्सप्रेशन, दिस नॉट ओनली एनहेंस अवर कम्युनिकेशन बट समटाइम्स इवन वी रिप्लेस बाय अवर फेशियल एक्सप्रेशन. वी डोंट से द वर्ड बट we act out, you can right, say. Right. There are many pictures. When there is high voltage, आपको sign दिखती है खोपड़ी की, be away, it's a dangerous sign. Toilets, general public toilet के ऊपर एक तरफ man, एक तरफ woman का picture होता है. So even an illiterate person knows where to go. आप जब travel करते हो तो road के side में speed breaker की sign दिखती है, school की sign दिखती है आपको. Other form is written language. Roads के नाम लिखे हुए होते हैं, building के नाम्स लिखे हुए होते हैं. So जब हम लोग who can communicate using so much of non-verbal communication, हम बच्चे को क्यों नहीं सिखाएं? तो आप कह रहे हो कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, पिक्चर्स या ऐसे टेक्स्ट से सिखाना कोई बुरी बात नहीं है? इनफैक्ट बहुत ज़रूरी बात है. 7 के बाद या 8 के बाद. ओके, सो मैं ब्रीफली आपको नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के बारे में बताना चाहती हूँ. एक है साइन लैंग्वेज, जहाँ पे मैकेटन साइन लैंग्वेज भी यूज़ वेरी कॉमनली. जब बच्चे को ये सिखाना है तो उसे एक ही चीज़ की ज़रूरत है, दैट इज़ इमिटेशन स्किल्स. क्योंकि मैं जो भी साइंस करूँ, से फॉर एग्जांपल दिस साइन इज़ फॉर कप, चाइल्ड शुड बी एबल टू कॉपी माय साइंस. एंड ये सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट मेथड है. पता है क्यों? क्योंकि बच्चे के पास उसकी फिंगर्स हाथ है हमेशा, एंड दैट्स ऑल व्हाट यू नीड. इसे कोई अदर थिंग की ज़रूरत है नहीं. So anywhere, everywhere child can use communicating through sign language. The other most common form is PECS, Picture Exchange Communication System. काफ़ी बच्चे imitation skill भी नहीं सीख पाते, तो वो बच्चों के लिए ये form बहुत आसान है. इसमें ज़रूरी ये है कि बच्चे को picture identification आना चाहिए. Okay. It's done like this. Suppose the child wants a biscuit. He is supposed to pick up a picture of biscuit, hand it over to the mother, and in return,
ही गेट्स अ बिस्किट. सो ये बहुत आसान है बट थोड़ा सा इनकन्वीनियंट भी है क्योंकि एवरी टाइम यू हैव टू कैरी योर पिक्चर्स सो इट बिकम्स अ लिटिल डिफिकल्ट. जैसे ही हमारी टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है आजकल हमारे पास बहुत सारे ऐप्स हैं मोस्ट एडवांस जैसे कि जेलो और ये काफ़ी सारे ऐप्स रीजनल लैंग्वेजेस में भी आ रहे हैं. दे आर वेरी यूज़र फ्रेंडली बहुत जल्दी बच्चे सीख भी सकते हैं. बट आई एम अ बिट स्केप्टिकल और पता है क्यों? बिकॉज ऑफ द स्क्रीन टाइम. यू नो हाउ मच इट इज़ हार्मफुल फॉर अवर किड्स एंड इट्स नॉट व्हेन ही इज़ यूजिंग द स्क्रीन फॉर कम्युनिकेशन बट आपको उसको टैब या लैपटॉप देना पड़ेगा कम्युनिकेशन के लिए और आप यदि ठीक से मॉनिटर न करो तो देर इज़ अ चांस दैट चाइल्ड विल बी एडिक्टेड एंड विच विल बी रियली बैड देन ही इज़ नो वे गोइंग टू कम्युनिकेट विथ यू. बट ये किसी न किसी फॉर्म में कम्युनिकेशन सिखाना ही होगा यदि आप चाहते हो कि द चाइल्ड शुड नॉट क्राई स्क्रीम थ्रू टेंट्रम्स जो बहुत कॉमन है और एक्स्पेशली विद द ओल्डर किड्स. सो बेसिकली अगर नहीं बोल पा रहा है तो वहीं पर रुके रहने के बजाय वो मदर होम प्रोग्राम कर सकती है चाहे तो. लेकिन बेटर होगा अगर पैक्स साइन लैंग्वेज या ये जो जेलो या ऐसे कोई ऐप्स हैं जो उसको हेल्प कर सके. सी फर्स्ट थिंग व्हाट वी एवरीबडी हैज़ टू अंडरस्टैंड दैट इवन इफ वी वेट एंड कंटिन्यू डूइंग एट होम अराउंड 30-40% ऑफ ऑटिस्टिक चिल्ड्रन नेवर डेवलप स्पीच. सो यू नो जब आप रुके हो कि प्लेटू हो गया मैं रुकती हूँ यू नो प्रॉब्लम बिहेवियर्स रुकने वाले हैं नहीं. दे विल क्रॉप अप एवरी नाउ एंड देन. तो एट वी हैव टू अंडरस्टैंड एट पर्टिकुलर एज वी हैव टू स्टार्ट विथ नॉन वर्बल अदर लैंग्वेज अदर वे ऑफ कम्युनिकेशन. यस कई सारे लोगों को ये भी लगता है कि अगर पैक साइन लैंग्वेज ये सब चीज़ें यूज की तो बच्चा कभी बोलेगा ही नहीं. तो आपका इस बारे में क्या बोलना है? यू कैन से मोस्ट ऑफ द पीपल आर अफ्रेड ऑफ दिस कि यदि मैंने साइन लैंग्वेज सिखाई तो मेरा बच्चा नहीं बोलेगा. जैसे कि मैंने कहा है सम फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन इज अ मस्ट और वो नहीं होगा तो बिहेवियर्स प्रॉब्लम बिहेवियर्स आ जाएंगे. चाइल्ड विल गेट फ्रस्ट्रेटेड कि मुझे पानी चाहिए और मैं बता नहीं सकता कि मुझे पानी चाहिए. व्हेन सच चाइल्ड इज फ्रस्ट्रेटेड इज इट गोइंग टू बी इजी फॉर हिम टू लर्न एनीथिंग? नॉट एट ऑल. जबकि ऑन द कॉन्ट्ररी कुछ फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है नीड्स फुलफिल हो रही है बच्चे की द फ्रस्ट्रेशन लेवल इज लो ही इज मोर हैप्पी सच चाइल्ड विल लर्न स्पीच इफ ही इज गोइंग टू लर्न डेफिनेटली बेटर. वेरी ट्रू. और कुछ प्रिकॉशंस आपको लेने हैं व्हेन यू आर यूजिंग दीज नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कि जैसे कि जब हम मैकेटन सिखा रहे बच्चे को तो ऑफकोर्स मदर हैज़ टू डू लॉट ऑफ साइंस बट मोस्ट को यूज करना है. हमको यूज करनी है. द इम्पॉर्टेंट अंडरलाइन थिंग इज व्हेन आई एम टीचिंग अ साइन आई हैव टू से कप कप एंड बच्चा इज गोइंग टू जस्ट डू दिस. सो इवेंचुअली क्या हो जाता है मदर ऑल्सो स्टॉप्स टॉकिंग एंड शी जस्ट कीप्स ऑन डूइंग द साइंस. सो यू मीन यू हैव टू ऑलवेज एसोसिएट स्पीच एग्जैक्टली विद साइंस एंड इफ यू डोंट डेफिनेटली द चाइल्ड इज नॉट गोइंग टू टॉक. सेम विद पेग्स. इट हैज टू बी जनरलाइज. इट हैज टू बी यूज विद डिफरेंट पीपल. इट हैज टू बी यूज इन डिफरेंट सिचुएशंस. सो फ्रस्ट्रेशन लेवल आप लो रख सकते हो. द चाइल्ड इज मोर सेटिस्फाइड मोर हैप्पी. स्पीच नहीं आता ये पॉसिबल ही नहीं है. सो दिस फियर इज रियली नॉट राइट. यू शुड नेवर बी अफ्रेड कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से स्पीच. सो यू मीन कि छोटे बच्चे को भी हम ये सिखा सकते हैं जो बोल सकेगा? डेफिनेटली क्यों नहीं, साथ साथ में कर सकते हैं. यू नो और आप एक ऑब्जर्व कर सकते हो कि जब हम बोलते हैं वी डू आ जाओ चलो बैठो. यू नो वी आर यूजिंग ऑलरेडी एंड देन इनिशियली वी टीच इमिटेशन स्किल्स. सो आप देखोगे इवन द चाइल्ड फर्स्ट स्टार्ट्स यूजिंग साइंस. वेरी ट्रू.
एंड देन ही डेवलप स्पीच. शुभांगी, स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग का क्या कितना महत्व है, आपको क्या लग रहा है कितना इम्पॉर्टेंट है स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग? स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग बहुत इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी भी है, इट्स वेरी इसेंशियल एंड इट इज़ वेरी हेल्पफुल टू. बट देखो, मेरे पास जो बच्चों आता है ही इज़ वेरी वेरी यंग, ही इज़ टोटली नॉन वर्बल. उनमें से कुछ तो नीड ही, अपनी बेसिक नीड ही कम्युनिकेट नहीं कर पाते. कोई कोई बच्चे मम्मी का हाथ लेके वो चीज़ पे रख देंगे. सम चिल्ड्रन विल जस्ट क्राई व्हेन दे वांट समथिंग, बट देयर आर सम चिल्ड्रन हु विल नॉट इवन क्राई व्हेन दे नीड समथिंग. ये भी बच्चे आते हैं. काफ़ी बच्चों को हमारी बात ही समझ में नहीं आती. मदर बोलती है नहीं, उसको सब समझ में आता है. एंड फिर क्या होता है कि जैसे मदर्स ने कपड़े चेंज किए, बच्चे के कपड़े चेंज किए, दे आर रेडी टू गो आउट, मामा बोलती है चलो शूज़ पहनो, एंड चाइल्ड डज गो एंड वेयर शूज़. खाने के बाद वो बोलती है चलो हैंड वॉश करना है, चाइल्ड गोज एंड वॉशेस हिज हैंड्स. सो उसे लगता है देखो उसको सब समझ में आ रहा है, बट दिस इज अंडरस्टैंडिंग, इज कॉन्टेक्स्चुअल. उसी कॉन्टेक्स्ट में ही विल रिस्पॉन्ड. जैसे आप घर में आराम से बैठे हो और आप बोलो शूज पहनो, चाइल्ड विल नॉट मूव, तो उनको अंडरस्टैंडिंग भी नहीं है. वो नए सिचुएशंस में, नई प्लेसेस में अनकंफर्टेबल है. और एक्स्पेशली इन आवर क्लिनिक्स, क्यों, काफ़ी बार क्लिनिकल विजिट हो चुकी है रिपीटेडली, सो मेनी ऑफ देम आर नॉट रेडी टू एंटर द क्लिनिक. वी टेक अ लॉट ऑफ टाइम फॉर देम, यू नो, टू मेक देम कम इनसाइड. आई कॉन्टैक्ट नहीं है, सिटिंग नहीं है, अटेंशन नहीं है, जॉइंट अटेंशन नहीं है कि मैं कुछ दिखा के पूछूं. चाइल्ड इज़ नॉट गोइंग टू लुक एट दैट कार्ड और एनीथिंग. मेरी इंस्ट्रक्शन बच्चों फॉलो नहीं कर रहा है. Everything is a big problem. So in this situation, how do I go for standardized testing? Just not possible. So it's a very important thing. लेकिन सिर्फ उनके साथ करना है जो रेडी है, ऐसा कहने का मतलब है? Yes. Okay. Initial stages में जब बच्चों हमारे पास आता है, I do no test at all. But I depend on observation of the child. ओके. कि मम्मी बच्चे के साथ कैसे कम्युनिकेट कर रही है, उसको सेल्फ स्टिमुलेटरी बिहेवियर्स है तो किस टाइप के हैं, हाउ शी इज कीपिंग द चाइल्ड एंगेज, ओके, टेंपर टेंट्रम्स है बच्चे में, मेल्टडाउन्स है, ऑल दीज ऑब्जर्वेशंस हेल्प मी ड्यूरिंग माय कंडक्टिंग माय थेरेपी सेशंस. ओके. एंड लेटर जब बच्चों समझने लगता है, बोलने लगता है, दैट इज अ स्टेज where we can use the standardized test or scales. Okay. Until then, it's just not possible. Shubhangi, with so many years of therapy, giving therapy as a therapist, kya badlav aaya itne saalon mein, kya change hua hai, aapka kya viewpoint hai us bare mein? So very good question, Reena. It's really nice. The main welcome change I see is the increased awareness. ये क्यों है? बिकॉज द इंटरनेट इज़ अवेलेबल टू अस, देर आर ग्रुप्स, सपोर्ट ग्रुप्स आर देर, और मे बी इवन द ब्लॉग्स लाइक दिस, यू नो, आर द रीज़न वाई देर इज़ लॉट ऑफ अवेयरनेस. बट अनफॉर्चुनेटली आई विल से वेरी फ्यू मदर्स आर टेकिंग द एडवांटेज ऑफ दिस. काफ़ी बार ऐसे होता है, मैं मम्मी को पूछती हूँ इतना लेट क्यों किया, इतने महीने, इतने साल बर्बाद क्यों किए, एंड यू नो व्हाट शी आंसर्स, मुझे कैसे पता होगा, पहला बच्चा है मेरा. सो शी इज़ नॉट इवन अवेयर दैट शी हैज़ टू कलेक्ट द इंफॉर्मेशन एंड चेक विद द चाइल्ड. अगेन, जैसे मैंने पहले बोला, आज भी पीडियाट्रिशियंस वेट एंड वॉच करा रहे हैं, आज भी एल्डरली पीपल आस्किंग मदर नॉट टू गो फॉर डायग्नोसिस, सब अच्छा होगा, सब ठीक होगा. पहले से मगर बेटर हुआ है, ऐसा मैं कहूँगी, हल्का सा बट हल्का सा बेटर हुआ है. बट मुझे ये लगता है कि जितना होना चाहिए था, वेन देर इज सो मच ऑफ नॉलेज अवेलेबल, उतना नहीं हुआ है. सो ऑल दीज थिंग्स, डिले डायग्नोसिस,
डायग्नोसिस डिले हुआ, उसके बाद अगेन थेरेपी स्टार्टिंग डिले हो गई एंड टाइम हमारे पास से चला गया. और जैसे आपने कहा, मे बी मार्जिनल डिफरेंस हो गया होगा, बट स्टिल दिस इज़ प्रीवेलेंट. आजकल और एक आई कैन से डिसएडवांटेज मुझे दिख रहा है, मेनी ऑफ द मदर्स आर वर्किंग एंड दे गिव इम्पोर्टेंस टू देयर जॉब ओवर देयर चाइल्ड. मदरहुड इज नॉट अ करियर दीज डेज. मदरहुड इज सीन एज लाइक अ आई नो लाइक यू नो इट इज आउटसोर्स्ड, जबकि दैट्स सो इम्पोर्टेंट. आई एडमायर अवर मिस मिस वर्ल्ड हु सेड इन द नो मिस दिस मनुषी चिल्लर वेयर शी वन द कॉम्पिटिशन saying that, you know, the best profession is motherhood. I wish, you know, many people follow into her footsteps. So they want to give more importance to the job. And I feel it's okay to do it, but I feel there's 90% focus on the job and 10% focus on the child. Then child is left with iPads and TV and computer. Exactly. Yeah. The child is with babysitter maybe. Very true. The child is with elderly grandparents who are just bearably taking care of the child. But वो भी नहीं कर पाएंगे ना, वो चल नहीं पाते, भाग कहाँ करेंगे? I know. वो अपना best दे रहे हैं, but yeah. Another disadvantage what I see is the quick fixes, solutions or suggestions. You are aware every other day there is something new coming up. Sometimes I feel they are fads. Like you must be aware, today each and every parent is asking me, camel ka milk pila de, bachcha bolne lagega. And all these things have no evidence. There is no study being done. People want anything. Fast solutions. Quick and solutions. There are people who are ready to take advantage. So wo ho raha hai. Exactly. Quick, fast solutions. Without, I don't have to put efforts into that. Exactly. See, they should try each and everything. If my child is in trouble, I will try everything. Exactly. But not blindly. Yeah. First, I will see whether it's evidence-based therapy, whether there is any study being done. It's not just because somebody says, you know, ki Tamil ka milk pila do, bachcha theek ho jayega. How many children have really been benefited with this therapy? You know, this is very essential to check. So if we see 10-15 years back, the number of children on spectrum was definitely less. But if you see, the symptoms were severe. Aaj there are many more kids who are getting diagnosed on spectrum. But if you see, the severity of symptoms is much, much less. So what's happening? Yes, there is lot of awareness, early intervention, and the symptoms less. So more and more children are benefiting with the therapy. They are able to attend normal schools and they are doing very well. So I'm just hoping, you know, that the scenario changes faster. We get kids very quick, earlier, and we can do wonders with such kids. Shubhangi, just as you've had 30 years of experience, I've been working for now, I would say 17 years. We've seen so many kids improve. Kitne bacche improve ho gaye hain. They are living. I wouldn't say that autism has gone away, but kafi independent ho gaye hain. Yes. You yes. know? लेकिन इतने केसेस ऊपर नहीं आ रहे हैं. सब अभी भी जैसे ठीक है, अवेयरनेस बढ़ गया, लेकिन सिर्फ नेगेटिव चीज़ों का बढ़ गया है. या पता नहीं क्या आपके हिसाब से क्या आप ये कहना चाहती हो कि ये बच्चे हमें दिखते क्यों नहीं, इम्प्रूव हुए बच्चे? जैसे वेस्टर्न में होता है, इट्स एडवोकेसी, द पर्सन कम्स अप एंड सेज, यू नो, कि मुझे था, मुझे ऑटिस्टिक सिम्टम्स थे एंड लुक एट मी, दे कम, दे टॉक विद पीपल एंड दे डू द एडवोकेसी. यस, आज भी हमारी सोसाइटी में ऑटिज्म स्टिग्मा जैसे है. और क्यों? क्योंकि लोगों को दिखता है बच्चा स्क्रीम कर रहा है, चिल्ला रहा है, हैंड फ्लैप कर रहा है, जंप कर रहा है. सो जनरली पीपल से पागल है, नो, कॉमनली दे कॉल ऑटिस्टिक चाइल्ड पागल है. कुछ कुछ डिसऑर्डर्स जैसे सीपी है, डाउन्स है, आपको डिसेबिलिटी दिख जाती है, बट विथ ऑटिस्टिक किड, यू नो, दे आर फिजिकली नॉर्मल. In fact, I will say many of them are beautiful, handsome kids, you know. So, kuch bhi dikhta nahi hai. So, parents want to still hide the diagnosis
फ्रॉम द सोसाइटी. जैसे कि बच्चा इम्प्रूव होने लगता है, पेरेंट्स और ही छुपाना शुरू कर देते हैं. क्लोज रिलेटिव्स को बताएंगे नहीं ओपनली कि चाइल्ड को कुछ प्रॉब्लम है. स्कूल में बताएंगे नहीं कि मेरे बच्चे को कुछ प्रॉब्लम है. एंड आई कैन अंडरस्टैंड बिकॉज दे आर अफ्रेड ऑफ द एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस. सो विथ अर्ली इंटरवेंशन, मोर अवेयरनेस, बच्चे अच्छा करने लगे हैं एंड दे आर गोइंग टू नॉर्मल स्कूल्स. और ये नहीं कि खाली एकेडमिकली, इवन दे आर डूइंग वेल इन सोशल स्किल्स, मेनी अदर स्किल्स. अभी अभी लास्ट ईयर में मेरे एक बच्चे ने 10th स्टैंडर्ड में नॉर्मल स्कूल में टॉप किया है. बट अभी आप देखिए कि नोबडी नोज दैट दिस चाइल्ड वॉज डायग्नोज ऑन द स्पेक्ट्रम. तो होता क्या है, जैसे कि बच्चे सुधरते हैं, इम्प्रूव होते हैं, दे डोंट शो मच साइंस, दे आर कम्युनिकेटिंग वेल, एवरीथिंग इज देयर. बट ये बच्चा ऑटिस्टिक था. ये ओनली द थेरेपिस्ट हु वेयर वर्किंग विद द चाइल्ड एंड पेरेंट्स नो विल नो, नो बडी एल्स यू नो दैट दिस चाइल्ड हु इज लाइक एनी अदर नॉर्मल चाइल्ड हैड द डायग्नोसिस ऑफ ऑटिज्म. मेनी टाइम्स रीना, पेरेंट्स कीप द चाइल्ड इन डार्क अबाउट डायग्नोसिस. आई डोंट नो व्हाई, बट दे आर नॉट कम्फर्टेबल टेलिंग द चाइल्ड दैट यू वेयर डायग्नोस्ड. बट लुकिंग एट टूडे सीनारियो, आई फील दिस इज जस्टिफाइड. ओके, ऑन द अदर हैंड, इन सोसाइटी नीड्स टू नो कि ऑटिस्टिक बच्चे सुधर सकते हैं. क्यों? क्योंकि जो पेरेंट्स के बच्चे अभी अभी डायग्नोज हुए हैं, उनके लिए ये बहुत होपफुल होगा टू नो दैट चिल्ड्रन आर इम्प्रूविंग. एंड नॉट ओनली दैट, इट्स अ रियलिटी. So everybody should know that autistic children can improve tremendously and they are a part of this society. And they contribute to the society. To the society a lot. Yeah. Thank you so much, Shubhangi. This was awesome. It was like really lovely that you came all the way. You shared so much with us. So bahut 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 shukriya. Thank you. Actually, I want to thank you, Reena, because you are giving me an opportunity to advocate what I am doing. Thank you so much. We were speaking to Shubhangi Auluck, who's a speech therapist with so many years of experience. To know more, stay tuned to my channel and keep watching.